Asma Amir with another episode of our amazing program Meet the CEO, जिसका मकसद है पाकिस्तान के कामयाब तरीन CEOs को डिस्कवर करना और आपसे मिलवाना, so that you can learn from their success and the struggles behind their journey. Today we're going to meet Miss Zeeshaan Zia Raja, Managing Director of American Licitative School System. She started with the vision of quality education for the masses and successfully expanded all over Pakistan and globally. Hello ma'am, welcome to our show. I'm really, really excited for our conversation today. Thank you very much, Nisma, and welcome to my home office. Thank you so much. And to start it all off, सबसे पहले तो हम जानना चाहते हैं कि who is Zeeshaan Zia and क्या background है, कहाँ से journey शुरू हुई, थोड़ा सा हमें पीछे लेके चलें और बताएं. Just like my name, I'm Zeeshaan, ज़िंदगी की शान. So I think नाम ने मुझे बहुत empower किया, बहुत add on किए challenges और colors. और ये मेरा जर्नी जो स्टार्ट होती है दैट इज़ राइट फ्रॉम माई चाइल्डहुड. ओके. आई बिलोंग टू आर्मी फैमिली और आर्मी फैमिली में डिसिप्लिन, रूटीन, स्ट्रक्चर एंड देन द इनबिल्ट ऑफ करेक्टर बिल्डिंग, और जिसमें द रोल ऑफ मदर वाज वेरी वेरी स्ट्रांग. एंड देन माई फर्दर एजुकेशन इन कॉलेज ऑफ होम इकोनॉमिक्स, ओके, विच वॉज एक्सटेंशन ऑफ द स्किल्स दैट वी वर डूइंग एट होम. फिर जब आफ्टर डूइंग माई बैचलर्स I requested my father, और मेरा वो best time होता था जो मेरे ख्याल में हर daughter to win the father was to spend quality time with the father, and for me that was when everybody used to sleep. अच्छा. And then me and my father used to read a lot. So उनके साथ बैठ के उनसे बात करना, उनसे सीखना, उनसे समझना, बेटियों के लिहाज से भी दे गेव अस एवरी अपॉर्चुनिटी. सो वी कुड डू स्विमिंग, वी वर इन टू शूटिंग, वी वर इन टू एयरबोर्ड, हमने पैरा शूटिंग, लाइक यू नेम इट, एंड वी ऑल डिड दैट. फिर जब मैंने रिक्वेस्ट की फादर से, दी ओनली एट दैट टाइम प्रोफेशन दैट वॉज अलाउड बाई फादर to go and join was teaching. So joined teaching. Sahi. We are here for humanity. Sahi. We are here to help each other. Bilkul. Our main purpose is your connection with Allah subhanahu wa ta'ala, and then for you, yourself, your good time, keeping Sahi. Yourself healthy and the body that you have to take care, and then you sustain yourself. Jee. Stand on your two feet and then give back. So give back. What again? Give back. How am I going to give back? Give back through that job at that point. उस job के लिहाज से, so again parents आ जाते हैं who guided कि these students that you are teaching, they are your main source. You are giving back. And you're creating okay? a future basically. तो वो बड़ा मैंने सोच समझ के वो साल गुजारा, और बच्चों को नहीं होता कि मैंने इसका physically, socially, emotionally मैं change करूँ, मुझसे करूँ. अच्छा. बच्चों को मेरी हमेशा क्लास डिफरेंट होती थी, बाहर पढ़ाना, इधर पढ़ाना, इधर लेकर जाओ. सो आई वाज ऑलवेज टेकन अप एज अ मॉडल टीचर टेकिंग दैट क्लास. फिर मैंने अपने जब सेशन खत्म हुआ, आई रिक्वेस्टेड कि आई शुड बी गिवन प्रमोशन एंड आई कैन डू अनदर चैलेंज एंड टेक मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो बिकेम द कोऑर्डिनेटर एंड डिड ऑल द एडमिनिस्ट्रेटिव, आई लर्नड अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन एंड ऑपरेशंस. एंड देन फिर मैंने कहा कि इसको एक्सपेंशन उसमें ले जाते हैं, एक्सपेंशन किया, तो देन आई केम अक्रॉस फ्रेंचाइजी आइडियाज एंड ऑल दैट. उसमें जब अंदर रह के फिर आई सेड कि नाउ इट्स टाइम दैट आई हैव लर्नड ऑल द स्टेप्स एंड आई नो व्हाट ऑल इज एक्सपेक्टेड एंड रिक्वायर्ड, आई शुड बी डूइंग. अब उसमें ऑर्गेनाइजेशन में भी मेरी वो लिमिट आ चुकी है, लिमिट आ चुकी होगी, सो देन आई सेड और ज्यादा वैल्यू ऐड करना चाहती हूं. सो वो स्टैग्नेंसी यू नो किल्स यू. सो मैंने कहा कि अब नाउ आई एम रेडी टू टेक अ प्लंज एंड डू समथिंग ऑफ माय ओन. दिस इज when I started to have my own thing. Yeah, I was wanting to ask you that, ke when you took the plunge of American Licitative, what was the bigger picture in your mind? What was the vision for it? Kya aisi missing cheezein thi jo aapko education system mein nazar aa rahi thi and you wanted to do it yourself? Mujhe tha ke education is total personality of a child. Wo change kaise kar. So I created a lot of platforms in which a group of 20 students to one teacher जो है, अच्छा, उसमें अगर बच्चे 20 हैं तो कुछ बच्चे एकेडमिक में अच्छे होंगे, कुछ फुटबॉल में, कोई म्यूजिक में, कोई आर्ट में, कोई इस तरह.
वी कैन नॉट फोकस कि बस पढ़ते जाओ, लर्निंग एंड इन्फॉर्मेशन हम आपको पैक देते जा रहे हैं और करो. मेरा फोकस था कि नहीं, इनको प्लेटफॉर्म्स दें, इनमें कॉन्फिडेंस बिल्डिंग. एंड द एरियाज दैट आई चूज टू स्टार्ट वॉज वेरी रिमोट एरियाज, समनाबाद, गुलशनावी, रिवाज. I didn't want it to go जहाँ पे I think quality education तो मिल ही नहीं रही होगी. Yes. And again at that time it was very very rare. Franchise किया, उसके बाद you made it your own thing. बहुत ज़्यादा challenges होंगे. तो वो challenges के बारे में बताएं. How you dealt with them? एक तो था कि teachers, the quality of teacher that I required to train my child was not available. मुझे था कि जितने भी हम इंटरव्यूज करते थे, अगर मैंने कोई 20 लोगों को बुलाया तो मुझे एक या दो मिल रही हैं. तो उस एरिया के लिहाज से, क्योंकि माय मेन टारगेट ग्रुप वाज लोअर मिडिल क्लास व्हिच इज़ द मैस, सो उसको टेक केयर करने के लिए उनकी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई होती है. बहुत हाई होती है, बिल्कुल है ना, उनकी एक्सपेक्टेशन हाई होती है. उनके मॉनिटरी इशूज होते हैं, लेकिन उनको वो इशूज़ को क्लियर करने के लिए मुझे अच्छा टीचर चाहिए था. एंड द टीचर वॉज नॉट अवेलेबल इन द मार्केट. देन आई सेड डजंट मैटर, विल स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच. Okay. We started with the training of the teachers. So before inducting the teacher in the class, we used to have summer vacation and 2 months, 3 months, meri sirf trainings hoti. Wow. So my passion or my vision was not only limited to child care and education. It moved to teacher trainings and then inducting. How were you able to strike such an amazing balance ke aap फैमिली को भी ऑब्वियसली टाइम दे रही थी, साथ अपना एक पूरा एम्पायर खड़ा कर रही थी. हु वॉज योर सपोर्ट सिस्टम एंड बींग अ वुमन, हाउ डिड यू नो बिकम ऑल ऑफ अगेन? आई विल से द फैमिली वॉज द मेन सपोर्ट सिस्टम, इट ऑलवेज विल स्टे और वी आर वेरी मच डिपेंडेंट ऑन देयर सपोर्ट. नथिंग कैन हैपन विदाउट देयर परमिशन और प्रेजेंस एंड दैट सपोर्ट सेंटर. अगर वो नहीं होता तो वो चीज़ भी ये वो मिल नहीं सकती थी. तो मैं कहूँगी इसमें इन लॉज ने भी बहुत पार्टिसिपेट किया एंड दे वर वेरी वेरी कोऑपरेटिव इन अंडरस्टैंडिंग कि ये अगर काम इनका इस चीज़ में फोकस है तो लेट हर फोकस ऑन दैट रादर देन पुटिंग इनटू वेरी माइक्रो एंड मैक्रो टीडियस थिंग्स. व्हाई द हाउस इज़ नॉट क्लीन और द किचन इज़ नॉट डन और द फूड इज़ नॉट रेडी, सो दैट सपोर्ट केम. वी नो दैट अमेरिकन लाइफस्टाइल हैज अ ब्रॉड क्या उसे कहेंगे, एक आइडेंटिटी है, ऑल ओवर द कंट्री है, बट इट ऑल्सो हैज़ एन इंटरनेशनल प्रेजेंस. तो हमें थोड़ा सा बताएं कि किन किन कंट्रीज़ में है और आगे एक्सपेंशन के क्या प्लान्स हैं. इस तरह कि इंटरनेशनल के लिहाज से 2011 से वी हैड अ विजिट ऑफ ओमान. अगेन लाइक द प्लेस एंड देन मेट लॉट ऑफ पीपल हु आर वेरी मच इंटरेस्टेड इन स्कूल्स. तो फिर उधर ही स्पॉन्सर्स लिए और फिर ओमान में सेटअप, देन कतर, रोमानिया, टर्की, जापान, अगेन यूके, इस तरह एक्सपैंड किया. लेकिन कोविड की वजह से येस ऑल द प्रोजेक्ट्स वर अफेक्टेड एंड बिकॉज पाकिस्तान की रेड जोन में आने की वजह से सुपरविजन वॉज अफेक्टेड. बट इंशाल्लाह अभी देखें आहिस्ता आहिस्ता सारी फ्लाइट्स भी खुल रही हैं, चीज़ें भी खुल रही हैं एंड वी आर वेरी वेरी होपफुल दैट इट हैज़ टू गो इन अदर कंट्रीज. लेकिन जो वहाँ हमें क्या होता है कि हमारी लर्निंग हो रही होती है, ओमान जाएंगे तो हमें उसकी पूरी कल्चर ट्रेडिशन का पता चलता है, वहाँ का सिस्टम. सो व्हाट एवरीथिंग आई एम लर्निंग फ्रॉम देयर आई एम ब्रिंगिंग इट बैक एंड इंट्रोड्यूसिंग इट टू माय सिस्टम हियर. अच्छा, जब हम प्राइवेट स्कूलिंग की या प्राइवेट एजुकेशन सिस्टम्स की बात करते हैं तो अक्सर अब ये बहुत ज़्यादा नोशन डिस्कस होता है कि उन्होंने एजुकेशन को कमर्शलाइज कर दिया है बहुत ज़्यादा और बिजनेस बना लिया है. तो डू यू थिंक द अमाउंट ऑफ फीस, फी स्ट्रक्चर्स जो हैं जो वो चार्ज कर रहे हैं, आर दे जस्टिफाइड या व्हाट इज़ योर टेक ऑन दैट? देखो, सबसे पहले अंडरस्टैंड करो कि जब गवर्नमेंट सिस्टम था तो प्राइवेट की ज़रूरत क्या थी. ठीक है जी, सबसे पहले है कि गवर्नमेंट सिस्टम कैसे चल रहा था. प्राइवेट सेक्टर का इनकम, जो टैक्स पेयर्स हैं उनका अमाउंट जाता है और एक सिस्टम गवर्नमेंट का बनता है और उनकी एक हायरार्की बनती है, स्टार्टिंग फ्रॉम द पीएन गार्ड, देन द क्लर्क्स, द प्रिंसिपल. और इनकी अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में जाओ ना तो उनके ओवरहेड्स बेतहाशा हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम द लोअर टिल द मिनिस्टर एंड देन पीएस एंड सेक्रेटरीज एंड ऑल दैट. हु इज पेइंग फॉर ऑल दैट? डू यू नो? The taxpayer is paying for it. Yeah, definitely. Or the student jinko education mil rahi hai as per the budget and as per the number of students in the school, unko jab cater kiya jaye to one child is 30,000 ka government ko padta hai. Achha. One child. Achha. Government school mein government ko 30,000 ka padta hai jabki government ne public ko kaha hai ki aap hame 100 rupaya de dein, 200 de dein, 300. Ye subsidy hai. Private sector bana hi performance ke upar hai.
सही। प्राइवेट सेक्टर उसमें जो सिक्योरिटी ऑफ जॉब है ना, आप किसी भी सेक्टर में देख लो, दैट इज परफॉर्मेंस। गवर्नमेंट सेक्टर में सिक्योरिटी ऑफ जॉब इज इंडक्शन। एक दफा आप इंडक्ट हो जाओ तो हाँ, फिर आपकी जरूरत ही नहीं, कोई नहीं आपको देख रहा, तो उनका कोई टारगेट नहीं। डेफिनेटली परफॉर्म किसने करना है? प्राइवेट सेक्टर। हाँ, उसमें एक टीचर परफॉर्म नहीं कर रही है तो शी विल बी देयर इन अ प्रोबेशन पीरियड एंड नेक्स्ट टीचर विल कम। दे विल नॉट गिव यू टाइम, इनफ टाइम कि नहीं आप बेहतर हो जाएंगे, दैट इज नॉट हैपनिंग। जो प्राइवेट सेक्टर है वो 20 बच्चे अगर एक क्लास के ना, तो वो साथ लेकर जाना चाहेंगे। बिल्कुल। कि अब ये 20 बच्चों में से कौन से एकेडमिक में अच्छे हैं, कौन सा मैथ्स में, कोई इंग्लिश में, कोई उर्दू में, कोई साइंस में, सब्जेक्ट वाइज देख लिया। फिर जो उसकी वीकनेस है वो टीचर कोशिश करती है पूरा साल कि उसकी वीकनेस इम्प्रूव हो। ठीक है, फिर वो टोटल उसमें देखो, उसको डिबेटर भी बना रही है, आर्टिस्ट भी बना रही है, स्पोर्ट्स के लिए भी लेकर जा रही है, तो एक ओवरऑल उसकी पर्सनैलिटी डेवलप हो रही है। बिल्कुल ठीक है। तो ये है कि हमारे जो प्राइवेट सेक्टर के बच्चे हैं उनका डिफरेंस बहुत आपको गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों में। फिर अभी लैंग्वेज इशू आ जाता है जी, उर्दू मीडियम कर दें तो इंग्लिश मीडियम कर दें, तो फिर उर्दू मीडियम कर दें तो इंग्लिश मीडियम कर दें। ये चेंज ऑफ मीडियम क्रशेज अलॉट मैनी थिंग्स। हमारी रिक्वेस्ट होती है कि कुछ चीज़ें जिनको आपको फंक्शनल रखनी चाहिए, जो आगे प्रोफेशनल लाइन में कॉलेजेस में रिक्वायर्ड नहीं हो। अभी जो रीसेंट डिबेट है वो हो रही है सिंगल नेशनल करिकुलम पे, जिसमें कुछ लोग अगेंस्ट हैं, कुछ लोग इन सपोर्ट हैं, इन फेवर हैं। पेरेंट्स बहुत कन्फ्यूज हैं कि क्या होगा, बच्चे कैसे डील करेंगे, स्पेशली जो प्राइवेट सेक्टर में पढ़ रहे हैं। You as an educationist and you have such great experience, आपका क्या take है, क्या आपको pros and cons लग रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये चल पाएगा जैसे वो उसको लेके चलना चाह रहे हैं? देखिए, education में ना proper planning की ज़रूरत होती है। आप उसमें ये नहीं करते आज ये करो और कल ये करना शुरू करो, हाँ, परसों ये करना शुरू करो। जो curriculum, जिस curriculum की बात हो रही है, that had been in place after the independence of Pakistan and we are following, all of us in private or government school, we are following the same curriculum since then. Sahi. अब पढ़ाने के लिए, for example, वो कहते हैं कि जी you have to teach digestive system. आप इस किताब से digestive system पढ़ें, आप इस किताब से पढ़ें, आप इस किताब से पढ़ें, इस किताब से पढ़ें, आप पढ़ें single national curriculum. एक तो ये सिंगल भी नहीं रहा, एक नेशनल भी नहीं रहा, क्योंकि ये नेशनल होता है कि आप पूरे प्रोविंसेस को साथ लेकर ऑन बोर्ड करके आप एक चीज़ इम्प्लीमेंट करते हैं। अभी क्या हुआ है कि ये किसी एक प्रोविंस ने एक्सेप्ट किया, किसने रिजेक्ट किया, कोई आधे दिल से करके चल रहा है। अब क्या हुआ है कि जो प्राइवेट सेक्टर है, ऑलरेडी कोविड में भी वो ऑनलाइन एजुकेशन कर रहे थे। जो गवर्नमेंट सेक्टर है, बिकॉज दे डोंट हैव रिसोर्सेज, दे डिडंट हैड एनी कॉन्टेक्ट विद द पेरेंट्स, दे वर ऑल ऑफ। ठीक है, वो तो स्विच ऑफ थे। वो अचानक अगस्त में स्कूल खुले और अचानक अगस्त में कह दिया कि ये लें जी सिंगल नेशनल करिकुलम आ गया, ये किताबें आ गई और आपने ये किताबें पढ़ानी है, और कुछ किताबें आपने उर्दू में पढ़ा देनी है, कुछ आपने इस तरह पढ़ा देनी। देखिए, इतने अरसे से भी तो हम पढ़ा ही रहे थे, जो हमें कहा गया था वही पढ़ा रहे थे, और उन्हीं के बेसिस के ऊपर आप हमारे रिजल्ट्स देख लें। कंपेयर टू प्राइवेट एंड गवर्नमेंट सेक्टर, आप देखें कि अभी भी एक भी ओ लेवल बेस्ड गवर्नमेंट का कोई स्कूल नहीं है। अगर इंटरनेशनल मैप पे अगर पाकिस्तान को लाया गया है, तो वो प्राइवेट सेक्टर ने इसको लेकर आया ना, जिसमें हमारे बच्चे इंटरनेशनल लेवल के लिहाज से आगे और बाहर पढ़ते हैं और फिर वहाँ से वापस आते हैं और नए स्किल्स, नए ट्रेंड्स लेकर आते हैं और पाकिस्तान को और मजबूत बनाते हैं। दे ऐड वैल्यू टू आवर कंट्री, दे ऐड वैल्यू। मैं अपने जैसे मैसेज वाले स्कूल्स हैं, हमारा कंपैरिजन होता है गवर्नमेंट स्कूलों से। एलीट स्कूल का कंपैरिजन गवर्नमेंट स्कूलों से नहीं हो सकता, क्योंकि एलीट स्कूल जो है उसकी रिक्वायरमेंट, वो कहेंगे ठीक है हम ब्रिटिश काउंसिल के सिलेबस पे चले जाते हैं, ठीक है हम अपने बच्चों को बाहर भेज देते हैं। जो एक हमारा फुकदान था, हम कहते हैं कि जी ब्रेन ड्रेन होता है, ये तो टोटल जनरेशन ड्रेन हो जाएगा। प्लस लैंग्वेज के, अभी उर्दू पढ़ा दें तो अभी इंग्लिश में पढ़ा दें। हमारा है कि हमें बच्चों को इंटरनेशनल लेवल पे और प्रोग्रेसिव शक्ल से देखना चाहिए। ये गवर्नमेंट अभी अंडरस्टैंड नहीं कर रही है, उसको करना चाहिए। जैसे हम कोविड की भी बात कर रहे थे, एंड द एंटायर वर्ल्ड हैज़ बीन फेसिंग इट, अब तो आई थिंक ऑलमोस्ट 2 साल होने वाले हैं, हो चुके हैं शायद। और कोविड में जो है, आपने स्कूल्स ने, एजुकेशन सिस्टम्स ने एक और तरह के चैलेंजेस फेस किए, हाउ आर यू एबल टू डील विद देम, किस तरह स्ट्रीमलाइन किया? प्राइवेट सेक्टर में कोविड, यस, इट हैज़ बीन अ चैलेंज फॉर ऑल ऑफ अस, स्पेशली फॉर द प्राइवेट सेक्टर, क्योंकि जो ही कोविड आया तो उसी दौरान में हम माफिया बन गए।
उसी दौरान में गवर्नमेंट ने हमारा साथ छोड़ दिया. अच्छा. और गवर्नमेंट ने हमें माफिया बनाते हुए पेरेंट्स को भी कह दिया फीसें ना दें. वो देखिए, गवर्नमेंट इज़ नॉट अंडरस्टैंडिंग कि हम जो प्राइवेट सेक्टर है, हमारे पास बड़ी बड़ी स्कूल्स नहीं होते. वी डोंट ओन देम, वी टेक इट ऑन रेंट्स. जब रेंट्स पे आप लेकर चल रहे हो, तो हमने टीचर्स भी हायर किए हुए थे, हमारे यूटिलिटी बिल भी जो हैं हम कमर्शियल रेट्स पे दे रहे होते हैं. हमें गवर्नमेंट ने, आपने देखा होगा, कोई पैकेज अनाउंस नहीं किया फॉर एनी डिस्काउंट्स. नीदर दे टोल्ड एनी लैंडलॉर्ड्स के इनको डिस्काउंट दें. हम लोगों ने अपने बेसिस के ऊपर हैंडल किया सारा. देखो, अभी तक हम अपने बिजली भी खुद ही बना रहे हैं, जनरेटर्स भी खुद ही लगा रहे हैं, सिक्योरिटीज भी हम कर रहे हैं. हमें कहीं से गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं. एंड में जब कोविड भी आ गया, तो हमने लैंडलॉर्ड से रिक्वेस्ट करके, कितने स्कूल आपको नहीं पता कि बंद हो चुके जस्ट बिकॉज ऑफ द स्मॉलर सेटअप. अनएम्प्लॉयड हो गए टीचर्स, अनएम्प्लॉय हुए, हर एक को ले ऑफ करना पड़ गया. मैनेजमेंट साइड में ले ऑफ करना पड़ा, जॉब्स खत्म हो गए, क्योंकि कैसे पे करें, रेंट्स पे करें, यूटिलिटीज जो हमारे सर पे डंडा लेके बैठा होगा. यू कांट रन अवे फ्रॉम देम, वो करनी पड़ेगी. गवर्नमेंट ने तो अपने टीचर्स, जो गवर्नमेंट टीचर्स हैं, इवन दो वो कोविड टाइम पीरियड में वो डेढ़ दो साल बंद रहे और उनकी तनख्वाहें बढ़ा दी. आप देखो ना, इट्स सच अ टीडियस थिंग, विशियस थिंग कि हमारे टैक्स मनी को आप वहाँ कहीं बेहतर जगह में लगाएं, कि वो जो ऑर्गेनाइजेशन या जो एक डिपार्टमेंट दो तीन साल से बंद है, उसने कुछ भी नहीं प्रोडक्टिव चीज़ दिखाई, उसके बावजूद उनकी सैलरीज बढ़ी. और फिर भी हमारे ऊपर प्रेशर रहा, और फिर हमारे पर प्रेशर SNC का, फिर हरेसमेंट्स चेकिंग का. हमें स्टेप चाइल्ड बिहेवियर नहीं चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से. We are the ones who are running the government. Okay, we the private sector. We are running the government. So how come they are treating us like step? They should take our experience. Definitely. और हमें अगर वो on board कर लें, तो we can all work together for the betterment of one Pakistan. There's no other Pakistan here. Definitely, definitely. I think this is a great, great approach. I just hope someone listens to you and they think on it. So let's take it to a lighter note now. School plays their own role. लेकिन जो बच्चों के early years होते हैं learning के, मतलब आपके नज़रिए में या आपके opinion में क्या role है जो parents को play करना चाहिए, और कितना important होता है parents का role उस टाइम फ्रेम में? देखो, आई एम अ वेरी ट्रेडिशनल मदर एंड एन एजुकेशनिस्ट एज वेल. जो मदर का रोल है, दैट इज़ अनडिनाइबल, वेरी इंपॉर्टेंट. हर प्रेजेंस, इफ मैं तो अक्सर कहती हूँ कि इफ़ यू वांट टू टेक अ करियर, डोंट हैव अ चाइल्ड. इफ़ यू वांट टू हैव अ चाइल्ड, नो करियर. क्योंकि इतना इम्पॉर्टेंट है टू हैव एंड ब्रिंग अप अ चाइल्ड. सही. क्योंकि ये जो अर्ली ईयर्स हैं, और देखो पहले वक्तों में ना, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हमारे जॉइंट फैमिली सिस्टम के पार्ट एंड पार्सल होते थे. बिल्कुल. अब जूं जूं चीज़ें आगे चलीं और न्यूक्लियस फैमिलीज आ गई, हर एक ने अपने इंडिपेंडेंट हो गए, उसमें जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो हमारे साथ नहीं होते. अब उनकी जगह ले ली है मेड्स और कस्टोडियन स्टाफ ने. और वो जो अगर खातून भी घर से चली जाती हैं, तो वो जो उसका तरबियत पार्ट है, वो जो वैक्यूम है ना, वो कभी फिल नहीं होता. और वो वैक्यूम फिल कौन कर रहा है? हमारा कस्टोडियन स्टाफ, जिनका कोई कंट्रोल उसकी बच्चे की अपब्रिंगिंग में नहीं है. वो सिर्फ इंस्ट्रक्शन सुन सकता है, दे नहीं सकता. वो कंट्रोल नहीं कर सकता. सो ये जो आजकल आप बिहेवियरल इश्यूज और बच्चों में बेतहाशा चीज़ें देख रहे हैं, वो दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ द मेन ingredient, and that is the mother at home, especially at the baseline or the foundation years when the child really needs that. Then nanotechnology has taken over a lot. You got so much around you, which has given you all the convenience to give you more time to spend with your family at the end of the day. Lekin aap manage nahi kar rahe ho time. Hamare paas jitna time span aata hai, we put it on Facebook, we put it on WhatsApp, we put it on mobile, and that is all waste of time. Yeah. Yehi hamari request hoti hai parents, mobile is a drug. That has taken away a child from a family, a family from a child. Same. This has spoiled the community. This has spoiled the true fiber of the society that we are living in. अभी तक हमने सारे आपके ups discuss किए हैं, passions discuss किए हैं, but there are always phases and days जब आपकी जो चीज़ें हैं और जो life है आपके मुताबिक नहीं जा रही होती, कोई down times होते हैं, तो उनमें अपने आप को कैसे motivated रखती हैं? How do you keep going? Okay, I am a picture of a lot of, जिसमें नहीं होता पीछे आपको बड़े खंजर और kicks और punches. It's not a good face and a true face. That what I am now is a product of all those punches and all kicks and all that.
And the worst part was the mistrust coming from your own dear ones. जिसको society कहेगी कि ये वो लोग होने चाहिए जिनको आप trust करते हो. And when that trust breaks and then that person becomes a villain and that person takes on things और वही डाकू बन जाए वही, तो हम इस फेज से गुजर चुके. लेकिन आई डोंट वॉन्ट टू गिव माई पिक्चर ऑफ बींग विक्टिमाइज्ड. आई हैव टेकन इट ओवर एंड आई हैव मूव्ड अप एंड आई हैव टेकन कंट्रोल ऑफ इट. लेकिन मैं वही कहती हूँ कि आई गिव अ लॉट ऑफ क्रेडिट टू माई चाइल्ड हुड ट्रेनिंग बाई माई पेरेंट्स एंड ऑल दैट. लेकिन मैं जब आम औरत के लिए देखती हूँ तो आई फील वेरी वेरी सैड कि ये जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स या डिफरेंट जगह जो बनी हुई हैं जहाँ हमें सपोर्ट और हेल्प मिलनी है, ये लोग ही वहाँ बैठे हुए. तो वो लोग जिन्होंने सपोर्ट देना है वो जिस नज़र से आपको देख रहे हैं, जिस पैशन को आपको वो जज कर रहे हैं, दैट इज ओनली ऑन अ रॉन्ग फुटिंग. उनका माइंड सेट ही एक अजीब लाइन पे आ चुका होगा. सो मैं वही कहूँगी कि हम पुराने जनरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं. यू रिप्रेजेंट अ न्यू जनरेशन. आपका एक्सपोजर पुलिस थानों, आपका एक्सपोजर कोर्ट्स में तो है ही नहीं, ठीक है, और ना ही हमारा एकेडमिक और एकेडेमिया किसी भी लेवल में आपको इन चीज़ों में एक्सपोज करते. और जब ज़रूरत पड़ती है और आपको इन डिपार्टमेंट्स में जाना पड़ता है तो द फीमेल इज़ टोटली लॉस्ट, ठीक है. एंड देन अदर पीपल दे टेक एडवांटेजेस ऑफ देयर बीइंग इनोसेंट एंड नाइव, नॉट नोइंग देम, एंड देन दिस इज़ वेयर दे आर मिसयूज्ड मोस्ट. व्हेन यू आर वर्किंग ऑन अ नॉर्मल वर्किंग डे, क्या आपका मसरूफियत क्या होती है, कैसे दिन चलता है प्रोफेशनली, उसके अलावा व्हाट इज योर मैनेजमेंट स्टाइल, और कहते हैं एक लीडरशिप स्टाइल आपका किस तरह का है? आई एम अ ट्रेनर, आई लव ट्रेनिंग पीपल, आई लव मेकिंग चेंजेस इन पीपल. मुझे मोजे अच्छे लगते हैं. और जब होना कि आप ऐसे बंदे को पकड़ो जो सारे रिजेक्ट कर चुके हो, एंड देन यू वॉन्ट टू वर्क ऑन देम विद पैशन विद लगन विद एंड यू चेंज एंड यू लव दैट. This is what I believe. That drives you. So यही मैंने अपनी टीम के साथ किया. उन टीम को ब्रश अप ऐसे किया कि मैं उनको बताऊंगी कि उनके अंदर है क्या. So this is my main trait. मैंने उनको बिजनेस सिखाना. I keep telling them to be on the other side of the seat rather than this. You spend 5 years with me and then learn business and be a business entrepreneur. I don't want them to be slaves. I call this a slavery. I said, okay, give me these 4-5 years. So very, very progressive leadership style. Very progressive and kya ho sakenge, refreshing. Nahin, aise hona chahiye. Because see, I am a product. I cannot do it alone. I did it because of my team. They made me what I am now. Definitely. I cannot do it alone. So I have to give back to my team too. In a nutshell, agar aapko 2-3 steps mein ya pointers mein batana ho ke government aise kya steps le sakti hai जिससे ओवरऑल एक कोलैबोरेटिव तरीके से पाकिस्तान का जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें बेहतरी आए. गवर्नमेंट पहले अपने अपहेवंस खुद चेक करे, अपनी टीम को अपने साथ में लाएं. उनकी अपनी टीम भी तितर बितर होती जाती है, ठीक है. सो हम जो एज अ पब्लिक है ना, हम उनको देख रहे हैं, पहले टीम तो सेटल हो जाए. इस सारी टीम पर अगर लीडर है, उसका विजन है तो वेरी गुड. दैट विजन हैज़ टू गो फ्रॉम टॉप टू टो. दैट विजन चेंजेस इन बिटवीन अ लॉट मेनी टाइम्स. And when that vision changes, things change, and फिर insecurities, change over, stability ख़त्म हो जाती. जब वो चीज़ें चलेंगी, government stable हो जाएगी ना, then these things will work. अच्छा, जो educational field है ना, जो ये profession है, इसमें I think HR की बहुत importance है. तो थोड़ा सा बताएं अपने hiring procedures के बारे में. और for example, when you are conducting an interview, what do you look into a person, especially jab wo as a teacher usne hire hona, because I truly feel ki teachers ki qualities bahut different hoti hain as opposed to a normal employee. Dekho, HR plays a very important role. That the personality, main to jab walk in hota hai na, to I look at the gait and the personality, the person. I give them the leverage of speaking something about themselves. But again, lot many question give you a different input about the person. मैं जब बैठी हुई हूँ तो मैं तो सबसे पहले उनकी जो एकेडमिक है वो उनका मैं मैट्रिक में देख लेती हूँ. जो सीवी में लिखा होता है उसमें मार्क्स कितने आए, तो एकेडमिक इज़ डन. आई नीड द पर्सनैलिटी बिकॉज आई वॉन्ट हु इज़ गोइंग टू टेक केयर ऑफ माई चाइल्ड एंड वॉट आर यू ऑफरिंग मी फॉर हिम और हर. और फिर मुझे चाहिए कि हाउ स्ट्रोंगर इन करेक्टर यू आर, योर तरबियत आपकी बैकग्राउंड क्या है, योर रिलेशनशिप इन योर फैमिलीज क्या है. सो माई डिस्कशन इज मोर फैमिली ओरिएंटेड. हाउ गुड आर दे विद देयर किड्स और देयर पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स.
क्योंकि दिस इज़ व्हाट सर्कल आई एम लुकिंग फॉर इन माय चाइल्ड, क्योंकि मुझे तरबियत चाहिए उस टीचर की जिसकी अपनी तरबियत हुई है. बिल्कुल. आई नीड पर्सनालिटी, आई नीड अ विजन ऑफ द टीचर हु इज़ गोइंग टू टेक माय चाइल्ड टू द नेक्स्ट लेवल. उसकी अपना एक्सेंट, उसकी अपनी अपब्रिंगिंग, उसकी अपनी फैमिली बैकग्राउंड, उसकी अपनी तरबियत घर में कैसे, उसके अपने बॉडी लैंग्वेज, उसकी अपनी एटिकेट्स. बाकी काम तो मैंने करना है ना, बाकी तो मैंने ट्रेन करना. बिल्कुल. आई नीड कि मुझे एक वो चीज मिल जाए जो मेरे बच्चे की केयर करे. बिल्कुल. ठीक है, विद अफेक्शन, विद पैशन. इज देयर अ प्रॉपर आउटलेट जहाँ से टीचर्स ट्रेनिंग ले सकती हैं, या इसके बारे में कोई ऐसी क्या कह सकते हैं स्टेप्स हैं जो मेजर्स हैं लेने चाहिए? देखिए, देयर इज नो प्लेटफॉर्म. कॉलेज ऑफ होम इकोनॉमिक्स इज वन जहाँ से हमने ट्रेनिंग ली और वहीं से हमने चाइल्ड गाइडेंस को लेते हुए आगे लेके गए. और वही मैं फिर अपनी कैपेसिटी में अपने टीचिंग स्टाफ को टीचर ट्रेनिंग में मेन, और वो ऑनगोइंग टीचर पूरे साल उनकी ऑनगोइंग टीचर ट्रेनिंग रहती है, और उसी से वो मच्योर और एबल टू हैंडल अ चाइल्ड होती है. बिल्कुल. वरना तो उसके बगैर तो यू कैन नॉट इवन एक्सपेक्ट कि मैं किताब पकड़ाऊँ और वो पढ़ाना शुरू कर दे. दैट इज़ डिफरेंट. मॉडर्न टीचिंग एनवायरनमेंट और मॉडर्न क्लासरूम में यू नीड टू ट्रेन द चाइल्ड बिकॉज द चाइल्ड हैज़ चेंज्ड. In order to handle a child, definitely you need to change the teacher training. अच्छा, जैसे टीचिंग की जो फील्ड है ज़्यादा एसोसिएट होती है विद फीमेल जेंडर, राइट? तो और एज वी डिस्कस्ड अर्लियर के ख़वातीन की और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, डोमेस्टिक और सारा कुछ. तो आप कितनी अकोमोडेटिंग हैं या किस तरह से अकोमोडेट करती हैं अपनी फीमेल एम्प्लॉयज़ को? फीमेल को इसलिए कहा जाता है क्योंकि दे गिव बर्थ टू द चाइल्ड एंड दे आर मोर क्लोजर एंड पैशनेट हाउ टू ब्रिंग इट अप. They are more conditioned and familiar with all those stages of the child's life. Definitely. पाकिस्तान में जो स्कूल सिस्टम्स बने हुए उनके टाइमिंग्स ख्वातीन को बहुत सूट करते हैं, ठीक है ना? सो दिस इज़ द बेस्ट प्रोफेशन आई विल से फॉर द गर्ल्स हु वॉन्ट टू टेक ऑन देयर नेक्स्ट करियर एज अ प्रोफेशन, बट एट द सेम टाइम दे वॉन्ट टू टेक केयर ऑफ द चिल्ड्रन. तो वो बच्चे के साथ ही आते हैं, बच्चे के साथ ही चले जाते हैं, उनकी भी केयर हो जाती है, उनके एक करियर पाथ उनको मिल जाता है. प्रोफेशनली दे कैन अर्न समथिंग एंड देन हैव विंग्स. So moving on, what is your take on corporate social responsibility और आपकी जो एक पूरा एक institution है किस तरह से contribute कर पा रहा है towards the society? देखिए, जैसे मैंने खुद कहा है मेरा vision ही ये है to create jobs. Okay. Create jobs means जितनी मैं branches बनाती हूँ, जितनी expansion होती है, जितने मेरे departments बनते हैं, जिसमें teacher training भी is one of a bigger department. Handling an HR is a bigger department. Child development को as a वो नहीं होता research and development में लेके हमारे बहुत सी एक बड़ी organization इसमें हमारी team involved है. Plus देखो, ना सिर्फ ये है कि we started with 101 CEOs of Pakistan, especially for women. Yeah. उन्हीं को appreciate, उनको celebrate करने के लिए platform बनाया गया, क्योंकि मैंने देखा है कि the women needs to have a voice. Again, a lot many challenges we have already faced it and we have faced in a very core and a very harsh and a hard way. Yeah. But हम नहीं चाह रहे कि ये next generation भी इसी चीज़ से गुजरे. So in order to you know वो smooth up the road for them, we again the mothers come in a way. Yeah. और 101 को हमने इंट्रोड्यूस किया. इट्स कॉल्ड 101 इनक्रेडिबल वुमेन. आई वांट यू टू टेल द ऑडियंसेस मोर अबाउट इट कि ये कैसे ख्वातीन को एम्पावर करता है और क्या इसकी विजन है, बिकॉज इट्स अगेन अ वेरी वेरी सुपर अमेजिंग वेंचर एंड थॉट प्रोसेस बाय यू. अगेन, लाइक बीइंग इन द ट्रेनिंग सीक्वेंस ऑल टुगेदर शुरू से ही, तो हमने देखा कि जो फीमेल है इन कॉर्पोरेट एरिया, दे आर नॉट ट्रेंड, दे डोंट नो हाउ टू क्रिएट नेटवर्क, दे डोंट नो अबाउट बिजनेसेस, दे डोंट नो हाउ टू एस्टैब्लिश. अगर वो एंटरप्रेन्योर भी हैं, दे डोंट इवन नो व्हाट देयर स्ट्रेंथ्स आर. सो एक तो ये वो प्लेटफॉर्म है टू ट्रेन देम, आइडेंटिफाई व्हाट दे आर बेसिकली एंड देन स्ट्रेंथ्स इन ऑल दैट. एंड देन 101 इज बिकॉज वी आर मोर देन मेन इन द टोटल पॉपुलेशन, दैट वन टुक इट ऑन. 101 इज अबाउट taking our controls. We have stopped blaming men and we want to take control as women, and we blame, these three fingers come towards us, that we as control in the capacity of a mother can control my sons and my daughters. Definitely. I can change their mindset. We are very strong women in different capacities and working a lot and high achievers. Yes. Definitely. And I'm really thankful to Discover Pakistan to take this initiative.
of introducing not only men but female CEOs as well, because you will find there are so many of them and they are so well achieved. We want your channel to be celebrating their success as well. Because aapne jaise aapka vision hai, hamara bhi wahi vision hai. So it's more like a collaboration. You've achieved so much. Sometimes you know it tends to get to your head. तो कैसे आप अपने आप को ग्राउंडेड रखती हैं? Because when you achieve so much, sometimes you would be feeling कि हाँ मैंने बहुत कर लिया और अब it's time to take a step. No, it never gets on my head. Reason being कि I always take on the next project. Okay. मेरे पास टाइम ही नहीं है सोचने का कि मैंने क्या अचीव कर लिया. क्योंकि मेरा है कि अभी टाइम कम है. I have to still do more. Add on more jobs for women before I take a break. अच्छा, so another of your ventures, I think वो हमारे चैनल के साथ भी बहुत resonate करता है. It's linked with promoting tourism and culture. तो उसके बारे में बताएं कि कैसे inspire हुई, क्या vision है? जैसे हमारे काफ़ी project international भी हैं और हमारे पास काफ़ी international visitors बहुत आते हैं. Okay. And I like to, you know, just like your channel, give them a beautiful picture of Pakistan. उनके लिए हमने अक्सर ये जो अंदरून लाहौर की जितनी भी चीज़ें हैं ना, वो दिखाने का हमें भी बहुत शौक है. लेकिन उसमें हमने अपने ही लोगों को ट्रेन करके डिफरेंट पोर्शंस में डाल के उनकी हमने सेगमेंट्स को किया होता है. सही. जैसे जब हम टर्की जाएँ या उनकी स्पाइस मार्केट और ये सारा कुछ आता है, तो हमने स्टार्ट भी इधर से ही करते हैं कि हमने अपने रंगीला रिक्शे भी हैं, हमने गजरे और फूलों वालों को फिर उनको हमने डिफरेंट तरीक़ेकार दिया हुआ. फिर जब हमने हमाम में भी जाना है तो हमने वहाँ पर डिफरेंट तरीके से उनको बताना है, फिर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट ऐड कर देना. अच्छा. ताकि आप वो जो जिस जर्नी से जा रहे हो ना, तो आप उसी माहौल में चले, पूरा माहौल क्रिएट, पूरा माहौल क्रिएट. फिर हमारे उस वक्त के जो ट्रेडिशनल फूड स्ट्रीट्स हैं वो दिखाते हैं, फिर हमारी हिस्टोरिकल वो जो गलियात हैं वो आ जाते हैं. और आपको पता है गलियाँ भी उनके उस टाइम पीरियड में जो प्रोफेशन होते थे उनके नाम के ऊपर वो गलियाँ हैं. तो उनको जब स्टोरी आप सिखा रहे होते और समझा रहे होते तो बड़ा अच्छा लगता है. उसमें फिर हमने कुछ घर लिए हुए. अच्छा. जिनको वी पे द पीपल देयर, जिसमें दे मेक अरेंजमेंट टू सर्व कॉफ़ी और टी. अच्छा. और कावा इन देयर ट्रेडिशनल मैनर. अच्छा. फिर जिसमें बच्चे की पैदाइश है और वो यूनिक्स आगे हैं और वो पूरा एक ट्रेडिशन दिखाएं, इंटरेस्टिंग, यू नो, वो ट्रेडिशन दिखाएं. फिर आगे आप जा रहे हैं, चूड़ियों वाला आ गया, वो कुलचे. अच्छा. वाले आ गए, तो आपको ये मुख्तलिफ गलियों में प्लेस किए होते हैं ताकि वो ये ना लगे कि हमने ड्रामेटाइज किया है. इट्स अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग वेंचर ऑफ योर्स, इट्स वेरी इंप्रेसिव. व्हेन वी आर डिस्कसिंग द प्रोफेशनल जर्नी और आपका एक पूरा जो स्टैचर रहा है, उसमें सबसे मुश्किल डिसीजन लेना क्या लगता है? आई थिंक अभी इतना का कोई डिफिकल्ट प्रोफेशनली आया नहीं. Things had been very very smooth and again, usually the answers I get is when the CEOs or the owners have to lay off someone or they have to fire someone. So usually maine ye hamesha answer mere khayal mein I don't lay off. Okay. I've got very senior people with me. I believe in their wits. I believe ke agar wo physically kaam nahi kar pa rahe hain to wo hame intellectually bahut kuch de pa rahe hain. And I don't want to part with those genuine people, those who had been standing with me. So my organization has got a lot of people who had been there day one. अच्छा, अब आगे future को लेके, as you said, you hop on from one project to another. आप हर वक्त कुछ नया करना चाहती हैं. तो अभी future plans को लेकर क्या है आपके ज़हन? Future plan is my youth. I want to work on the youth. I want to train them. अभी जो मेरी outgoing matric and O-level students है, I want to bring them back. उनकी हम जब तक ये gap of college और वो आ रहे हैं, हम उनकी social media के लिहाज से उनकी training करना चाह रहे हैं, tourism में training करना चाह रहे हैं. हम चाह रहे हैं कि आपके भी channel से हम उनको expose करें. This young generation should go on online education. Definitely. In the morning they should be in jobs. Yeah. And evenings and online education में they should be taking on their careers. सारे कहते हैं पाकिस्तान का एटम बॉम्ब यूथ है. सो मेरा एटम बॉम्ब बिजी है सेल्फियों में. सो दे नीड अ डायरेक्शन. आई एम ग्लैड पीपल लाइक यू आर थिंकिंग ऑन दोज लाइन्स और आई एम श्योर इससे एक अच्छा आउटकम भी निकलेगा. आपकी जिंदगी में आपकी इंस्पिरेशन या आपके जो रोल मॉडल हैं वो कौन रहे हैं? माई पेरेंट्स ऑब्वियसली, माई मदर. माई फादर एक्सपायर्ड लास्ट ईयर, सो I miss him, but I keep him with me, alive within me. Because now I'm taking care of my mother as well, so I have my father within me to take care of her. And yes, now she is 85 years old. Okay. But she still inspires me.
शी इज़ अ ट्रेजर एंड आई फील के मेरी सुबह ही उनके साथ और शाम भी जब गुजरती है सो दैट इज़ अ फुलफिलिंग. What is your idea of happiness? अगर आपको big hug from my mom or and my son. Is very tight hug. अभी जैसे घर जाऊंगी, that is my you know stress breaker. So I just going to my pajamas and just stay in their company. और जब बहुत स्ट्रेसफुल होती हैं या वर्क स्ट्रेस है प्रोफेशनली, बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं हार्ड वर्किंग आवर्स चल रहे हैं, डेज चल रहे हैं, तो फिर कैसे उस स्ट्रेस को मैनेज करती हैं? व्हाट डू यू डू? तस्बीह पढ़ लेती हूँ, क्योंकि कहा है कि जब भी कोई मुश्किल वक्त आया सो अल्लाह इज़ ऑलवेज नियर. डेफिनेटली. सो मेरे ख्याल में एक अल्लाह की तस्बीह है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह है, दैट गिव्स यू अ ब्रेक फ्रॉम दैट टीडियस सर्कल दैट यू गॉट फिक्स्ड इन. सो उसे एकदम आप निकल आओ, देन अगेन आप बाहर निकल जाओ, वॉक कर लो, दैट इज अगेन फ्रेश एयर आपको चाहिए होती. अच्छा, यू वर टेलिंग दैट यू फॉन्ड ऑफ ट्रैवलिंग, तो एक वो स्पॉट जहाँ यू वुड वांट टू गो बैक अगेन एंड अगेन, वो बुखारा और इन समरकंद. ओके. यस, वेरी ट्रेडिशनल. अगेन माल्टा, इट्स अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट सिविलाइजेशन, डिफरेंट ट्रेडिशन, बिकॉज माल्टा हैड बीन सेंटर ऑफ लॉट ऑफ सिविलाइजेशन, तो उसमें हिस्ट्री बहुत ज़्यादा है. अगर कहूँ तो मुझे अपना पाकिस्तान बहुत अच्छा लगता है. एवरी संडे विजिटिंग अ न्यू हिस्टोरिकल प्लेस एंड लर्निंग अबाउट इट. सो जहाँ पुरानी जगह हैं, जहाँ पुरानी इमारतें हैं, सही, आई थिंक आई लव दोस प्लेसेस. यू सीम अ वेरी फ्रेंडली पर्सन, टीम प्लेयर हैं. गुस्सा आता है, और अगर आता है तो फिर उस टाइम क्या करती हैं? हाउ डू यू मैनेज योर एंगर? आई लेट आउट. यू लेट इट आउट ऑन हु? No, my gussa is basically work oriented. Okay. Inefficiency irritates because that pulls you back to already the routine and the things that you have already conveyed. Otherwise, I'm a calm person. और उस्ताद हमेशा थोड़ा सा गुस्से वाला होना चाहिए. How do you balance your personal life and your work life? What do you do to keep a balance in it? My husband is really very nice. He keeps the balance. Sweet. No, no. टीडियस नहीं है, जब काम है तो वो काम है, और जब घर में हूँ तो बस घर में हूँ. और घर के लिए यू सो डिसिप्लिन्ड, आई एम श्योर आपने अपने टाइम को उस तरह से डिवाइड किया होगा. बताओ, देखो, अगर 4 बजे आप उठ रहे हो और आपका दिन स्टार्ट हो चुका है, तो यू गॉट एम्पल टाइम टू गिव टू एवरीबडी. एंड आर यू एन एविडेंट लाइक अ फॉन्ड रीडर, एंड इफ यू आर इनटू बुक्स, तो कोई एक बुक हमें सजेस्ट करें जो आपके लिए बड़ी मॉन्यूमेंटल रही हो? आर्मी लाइफ में आर्मी ही की बुक्स बहुत पढ़ ली थी. अच्छा. अलाइव इज माई फेवरेट बुक, जिसमें एरोप्लेन क्रैश होता है, द सर्वाइवर्स, हाउ दे सर्वाइव. अच्छा. सो मुझे इस तरह की बुक्स अच्छी लगती हैं. बींग अ सर्वाइवर माई सेल्फ, लर्न अ लॉट हार्डशिप्स के बाद उसको कैसे सस्टेन करना, रिटेन करना, उसमें एब्जॉर्ब करना, एंड देन मूविंग ऑन. नाउ टू यू नो सम इट अप ऑल, इफ यू हैव टू टेल अस इन अ नटशेल कि आपकी जो पूरी जर्नी अभी तक रही है उससे आपने क्या सीखा? ज़िशान ने ज़िशान बनना सीखा, और ज़िंदगी को जो शान ज़िशान ने दी है वो इन्हीं एक्सपीरियंसेस, इन्हीं लोगों ने, जिसने मुझे बनाया, संवारा, तोड़ा, झंझोड़ा. मैं कहूँगी लॉट ऑफ क्रेडिट गोज टू ऑल दीज हैंड्स हू वर अराउंड मी. दे वर द वंस हू बिल्ट मी एंड मेड मी व्हाट आई एम. और मेरे नाम को मैं बहुत तरजीह देती हूँ, मेरे वाले साहब ने रखा था. आई बिलीव इन दैट, दैट वॉज माई, और उसी नाम की मैं कहती हूँ कि मेरे पर वो नहीं होती है. आई बिलीव इन दैट कि इट इज़ विद इन मी, विद इन यू. सो आई रिप्रेजेंट होल ऑफ इट, एंड लाइफ इज़ ब्यूटिफुल. और हमारे यंगस्टर्स हैं, जो यंग प्रोफेशनल्स हैं, आगे एंटरप्रेन्योर्स बनना चाहते हैं, उनके लिए कोई एक मैसेज जो आप दें उनको, क्या उनको करना चाहिए अपने फ्यूचर को लेके, अपनी लाइफ को लेके? एक तो है, सबसे पहले अपने आप को खुद डिस्कवर करें. हु आर यू, इस क्वेश्चन का आंसर आपको आना चाहिए. हु आर यू, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स? आपका अपना ही बॉडी आपके लिए मुकम्मल है, ये जो अल्लाह ने दे दिए. पहले स्टार्ट करें कि आप मुंह से कितना, आँखों से और सेंसेस से, अपने हाथ में क्या स्किल है, और अपने पैरों से क्या गेम्स, स्पोर्ट्स कितना चल सकते हैं, और क्या कैपेसिटी है. जब आप अपने आप को समझ लेंगे, देन यू रिप्रेजेंट कि आपको बनाया किस चीज़ के लिए है, वो पर्पज़ लाइफ में क्या है.
अपने अखलाक को बेहतर करें, अपनी तरबियत को बेहतर करें, अपना फोकस करें, अपने आप को डिस्कवर करें. थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट एंड फॉर गिविंग ऑल ऑफ दिस. जो आपके अंदर एक कह लेना इनसाइट और नॉलेज और सारा एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत इन्जॉय की ये कॉन्वर्सेशन. आई हैव लर्न सो मच फ्रॉम यू एंड यू आर डेफिनेटली अ वेरी वेरी इम्प्रेसिव एंड इंस्पिरेशनल woman and a human being. So thank you so much for taking time out for our show. Thank you very much. Thank you very much. And again, on the platform of Discover Pakistan, I wish you all the best. You are coming up with different new ideas, new ventures. You are involving a lot of youth, and I wish you all the best. So this was a very inspirational and a very insightful conversation that we had with Ms. Zeeshaan Zia. मैंने इतना कुछ सीखा है एंड आई एम श्योर कि जो हमारी ऑडियंस है उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा होगा. और ऐसी ही और कई कॉन्वर्सेशंस के लिए कीप ऑन वॉचिंग आवर शो मीट द सीईओ ओनली ऑन डिस्कवर पाकिस्तान.